हेलो गाइस, देख सकते हैं यहाँ पर कौवा जो है कितना बुद्धिमान होता है और सारे पक्षियों में सबसे ज़्यादा बुद्धिमान कौवा ही होता है। इसलिए इंसानों के साथ में रहने पसंद करता है। देखो उधर से पानी आ रहा है एक फव्वारे का और ये इंतज़ार कर रहा है पानी का चोंच तक भरने का, यानी कि उसके चोंच डूब जाए उसमें, और इसका वेट कर रहा है। बाकी चिड़िया होता तो कब कब भाग जाता है। और ये देखो इधर आ रहा है और ये देखो अभी जैसे कहते हैं ना कि घड़े में पत्थर डाल के पानी जब ऊपर आया था तो कौवे ने पिया था। इस तरह की कहानी सुनाया करते थे जब बचपन में। और अभी देख सकते हैं ये पानी को थोड़ा सा भरने का वेट कर रहा है। जैसे ये भर जाएगा और पानी पिएगा और वीडियो को एंजॉय करिएगा। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करते हुए, लाइक करते हुए जाइएगा। वीडियो को पूरा देखिए।